فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة وحسنوا أموالكم بالزكاة واستقبلوا أموال البلاء بالدعاء. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: لو صحت أبدانكم ومرضت قلوبكم لكنتم أهون على الله من الجعلان، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے عزیز و بھائی و دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو ساری مخلوقات میں سب سے اعلیٰ، حسین، خوبصورت بنایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے: فتبارک اللہ احسن الخالقین، کہ تمہارے رب جیسا خوبصورت خالق کوئی نہیں. اللہ نے ساری کائنات کے بنانے کو قرآن میں ذکر کیا، پھر اپنا تعارف کروایا: فتبارک اللہ رب العالمین، کہ برکت والا ہے کل کائنات کا رب. جب انسان اکیلے کے پیدائش کا ذکر کیا تو اپنا تعارف کروایا: فتبارک اللہ احسن الخالقین، برکت والا ہے تمہارا اللہ جو سب سے خوبصورت خالق ہے. ان ربکم اللہ الذی، تمہارا رب اللہ کون؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، جس نے 6 دن میں کائنات بنائی. ثم استوى على العرش، پھر عرش پہ استوا کیا. یغشی اللیل النہار، دن رات. یطلبہ حثیثا، دن رات کا نظام بنایا. والشمس والقمر والنجوم، سورج، چاند، ستارے. مسخرات بامرہ، سب کو اپنے حکم کے تابع کیا اور اپنے حکم کا غلام بنایا. پھر فرمایا: فتبارک اللہ رب العالمین، الا له الخلق والامر، فتبارک اللہ رب العالمین. یہ میرے مالک نے کائنات کو بناتے ہوئے اپنا تعارف کروایا: میں رب العالمین ہوں. اب کائنات میں ایک چھوٹی سی چیز انسان ہے، بلکہ ہماری زمین بھی دیکھنے کے مقام پر نہیں. اگر ہم بہت اوپر چلے جائیں تو زمین نظر ہی نہیں آتی، بلکہ پورا سولر سسٹم ہی نظر نہیں آتا جو 7.5 ارب میل میں پھیلا ہوا ہے. تو اس میں انسان تو ایک نقطہ بھی نہیں ہے. تو جب صرف اس ایک چھوٹے سے وجود کو اللہ نے ذکر کیا کہ میں نے تمہیں بنایا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طَيْنٍ، ہم نے تمہیں مٹی سے نکالا. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے تمہیں ایک مضبوط ٹھکانے میں جگہ دی. ثم خلقنا نطفة علقة، پھر اسے نطفہ سے علقہ بنایا. فخلقنا العلقة مضغة، پھر اسے ایک لوتھڑا بنایا. فخلقنا المضغة عظاما، پھر اس میں ہڈیوں کو پرویا. فقصونا العظام لحما، پھر ہڈیوں پر گوشت کو. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر تمہیں یہ ایک خوبصورت شکل ماں کے پیٹ میں دی. پھر اللہ نے اپنا تعارف کروایا: فتبارک اللہ احسن الخالقین، برکت والا اللہ ہے جو بہت خوبصورت خالق ہے. سورج، چاند، ستارے، زمین، آسمان، پہاڑ، دریا، وادیاں، کیا خوبصورت نظارے ہیں. وہ نہیں کہا احسن الخالقین، کہ میں بہت خوبصورت بنانے والا ہوں. صرف یہ انسان 5 فٹ 6 فٹ اس کو کہتا ہے، اس کو بنانے کے بعد کہتا ہے
क्या कहने तेरे बनाने वाले के, जो सबसे खूबसूरत बनाने वाला है, अल खालिक। अच्छा, खालिक किसे कहें और साने किसे कहें? साने इंसान को भी कह सकते हैं और मजाजन खालिक इंसान को भी कह सकते हैं, लेकिन खालिक अपने असल मतलब में सिर्फ अल्लाह पे सादिक आता है और किसी पे नहीं। साने वो है जो मटेरियल से चीज बनाए। एक कपड़ा है, धागे से बनाया गया, साने है। धागे को कॉटन से बनाया गया, साने है। कॉटन को बीज से बनाया गया, साने है। खालिक किसे कहें? जो बगैर मटेरियल के सब कुछ बना दे उसको खालिक कहते। पानी के बगैर पानी बनाने वाले को खालिक कहते। पानी का कतरा ना था समंदर बना दिया, हवा का झोंका ना था 500 मील का गिलाफ बना दिया, जमीन का जर्रा ना था 24,000 किलोमीटर का फर्श बिछा दिया, पत्थर का टुकड़ा ना था हमालिया कराकुरम हिंदू कश के सिलसिले चला दिए, बादलों का एक टुकड़ा ना था पूरे आसमान को बादलों से भर दिया, चांद सितारों सैयारों का वजूद ना था, अपनी कुदरत से बगैर मटेरियल से बनाने वाले को खालिक कहते हैं। खालिक, अल खालिक, बनाने वाला। हाँ, तो अल्लाह ताला लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, कि हमने तुम कुछ ना थे, तुम्हारा कोई मटेरियल मौजूद ना था जिससे हमने तुम्हें बनाया, तो हमने तुम्हें सबसे खूबसूरत बनाया है और फिर तुम्हें ही सबसे बदसूरत बनाया है। इस मजमून को बयान करने के लिए अल्लाह ने चार कस्में उठाई, चार कस्में, दो गिजाओं की हैं और दो रूहानी मकामात की हैं। दो का ताल्लुक जिस्म के साथ है और दो का ताल्लुक रूह के साथ है। जिस्म पहले बनता है तो इसकी गिजा की कसम पहले उठाई, रूह बाद में बनती है तो उसकी गिजा की कसम बाद में उठाई। ये चार कस्में, दो ताकीदें लाम और काफ, लकद, लाम और कद, लकद, चार कस्में दो ताकीदें तो इसलिए उठाईं कि अल्लाह ताला की मखलूक में बेशुमार लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि कायनात भी खुद ब खुद बनी है और इंसान भी खुद ब खुद बना है। इसका कुछ कहते हैं कोई एंड नहीं, ऐसे ही चलती रहेगी, कुछ कहते हैं बस ऐसी बगैर किसी नतीजे के खत्म हो जाएगी। ये हर दौर में थे, आज भी हैं, आइंदा भी रहेंगे। इस नजरिए को डार्विन ने बहुत ताकत से पेश किया, उसके मानने वाले भी बेशुमार पैदा हो गए। तो अल्लाह ताला ने चार कस्में उठाकर कहा कि तुम खुद ब खुद नहीं बने, बनाए गए हो। हमारे शायर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, मैं कहा हमारे इन बच्चों को पता भी नहीं होगा इकबाल कौन है। 96 में मैं इंडोनेशिया गया तो उस वक्त वहां उबूरी हुकूमत थी, उसके सदर थे जनरल हबीबी। उनसे हमारे साथियों की मुलाकात हुई तो वो कहने लगे कि हमने अपने मुल्क में जो तहरीक आज़ादी चलाई उसकी बेस दो बातें बनाई, एक आपके इकबाल की शायरी, उसको ट्रांसलेट करवाया अपनी जुबान में, और एक आपके एक लीडर मोहम्मद अली जिना रहमतुल्लाह अलैहिमा की एक तकारीर, इनको हमने अपनी जुबान में ट्रांसलेट करवाकर अपने नौजवानों को बयान कर करके हमने उभारा। मैं कहा हमारे नौजवानों को पता ही कोई नहीं इकबाल कौन है, मोहम्मद अली जिना कौन है, वो तो बस पैसा ही चाहिए बस। बड़ा डॉक्टर वो है जिसका क्लिनिक बड़ा हो, जिसका हॉस्पिटल चल जाए, जो जाहिद की तरह प्रिंसिपल बन जाए, वो बड़ा डॉक्टर है। जिसकी ना चले वो छोटा डॉक्टर है, जिसकी प्रैक्टिस ना चले वो छोटा डॉक्टर है, जिसकी चल जाए वो बड़ा डॉक्टर है। हमारे शायर इकबाल ने कहा, हेच चीजे खुद ब खुद चीजे नशुद, हेच आहिन खंजरे तेगे नशुद, हेच हलवा ई नशुद उस्ताज कार, ता गुलामे शक्र रेजे नशुद, मौलवी हरगिज नशुद मौला ए रूम, त
ता गुलाम शम्स तबरेज़ नशद, क्या खूबसूरत। अब तो हमारे यहाँ फारसी समझी नहीं जाती, हमारे अब मदारस में भी नहीं पढ़ाई जाती। आज से 50 साल पहले फारसी बहुत ज्यादा लिखी पढ़ी जाती थी। फरमाते हैं कोई चीज खुद ब खुद चीज नहीं बनती, कोई लोहा पड़े पड़े तलवार नहीं बनता कि 10 मिलियन साल गुजरने के बाद लोहा खुद ब खुद खंजर बन गया, छुरी बन गया, तलवार बन गया। कोई आता है जो उसे ढालता है, पिघलाता है और बनाता है। पैदाशी तौर पर कोई डॉक्टर नहीं होता, वो सीखता है तो डॉक्टर बनता है। पैदाशी तौर पर कोई हलवाई नहीं होता, वो सीखता है तो लड्डू बनाना जानता है। और मौलवी रूम, मौलाना रूम न बनता कभी भी अगर शम्स तबरेज के हाथों में हाथ ना देता। मुझे शेर का बड़ा मजा आ रहा है कि मैं अभी तुर्की से आ रहा हूं, तुर्की इंग्लैंड हमारी जमात गई थी, तो मैं कूनिया गया। वहां हमारी तश्कील नहीं थी, लेकिन मैंने कहा वहां मौलाना रूम के दरबार पर हाजिरी देनी, तो वहां से 900 किलोमीटर दूर था तो हम फ्लाइट लेकर गए। ओह मैं हैरान, दुनिया में पहला मजार देखा जहां टिकट लगा हुआ था 20 लीरा। 20 लीरा का मतलब कोई 900 रुपया, 45 रुपए का लीरा था अभी जब हम गए। तो दुनिया का वाहिद दरबार देखा, मजार देखा जहां टिकट लगा हुआ था। इतने लोग आते हैं, और हैरत की बात है कि गैर मुस्लिम ज्यादा थे, मुसलमान कम थे। औरतें मर्द वहां खड़े होते हैं, बाकायदा उनकी ड्यूटी है कि वो, चूंकि हमारे मगरब की औरतें होती हैं बेचारी, बहुत मुख्तसर लिबास होता है तो उनको वो देती हैं पूरा अबाया देते हैं, वो अबाया पहन के जाती हैं, सर स्कार्फ पहन के जाती हैं, फिर दूसरी तरफ से निकलती हैं तो उतार के उनके हवाले कर देती हैं। तो उन्होंने, तुर्की वालों ने अच्छी खासी कमाई बनाई हुई है। तो वहां हाजिरी हुई तो मुझे ये शेर याद, शम्स तबरेज भी साथ ही, उनकी खबर साथ है, वहां भी हमें ले गए। मौलाना रूम बड़े बड़े इल्म वाले थे, लेकिन वो खुश्क इल्म था जिसमें कोई मारफत की चाशनी नहीं थी, सोजो साज नहीं था, सोजो गुदाज नहीं था, इश्को मोहब्बत नहीं थी, खाली कील वकाल था। जैसे आज कील वकाल ने हमें तोड़ के रख दिया, मस्जिद से भी नफरत की वो हवा चली कि फिरका वारियत की आग ऐसी भड़की कि रोजाना लाशें गिर रहे हैं, न मारने वाले को पता है मैं क्या कर रहा हूं, न मरने वाले को पता है मुझे क्यों मारा जा रहा है, और उसके पीछे मेंबर पर बैठने वाले को अल्लाह का नहीं पता, उसके अल्लाह का रसूल का नहीं पता। उसने ये, और खास तौर मेरे बर्रे सगीर में इतनी नफरत है कि एक दूसरे को सलाम भी नहीं करते, मुसाफा भी नहीं करते, एक दूसरे के पीछे नमाज भी नहीं पढ़ते, इंतहा हो गई है नफरत की। तो मौलाना रूम भी कुछ ऐसे ही थे, मतलब ऐसे सुमराज नहीं, कोई फिरका वादियत वाले थे, सर मंतक फलसफा के बादशाह थे। तो मस्जिद में हौस के किनारे बैठे हुए दर्स दे रहे थे, और उनकी किताबों का ढेर, कलमी किताबें, वो सामने रखा हुआ था। तो शम्स तबरेज आ गए नंगे पांव, देहाती शक्ल, लगता था ये तो कोई अनपढ़ जट आदमी। तो आकर उन्होंने बड़े भोलपन से कहा, मौली साहब इंचीस्त ये क्या है? तो मौलाना रूम ने यूं देखा तो बड़े तकबर से कहा, ई आ अस्त के तू नमी दानी, भाई ये वो है जो तू नहीं जानता, तू चुट्टा अनपढ़, मैं तुझे क्या बताऊं ये क्या है। वो एकदम आगे बढ़े, वो किताबों को जो यूं धक्का दिया वो सारी हौज में जा गिरी। अब वो जमाना प्रेस का तो था नहीं, मैं चलो 2-4 होर लेके आ जाओ, वो तेरा बेड़ा गर्क को बदबख्त, वो तूने मेरी सारी जिंदगी की मेहनत बर्बाद कर दी। तो शम्स तबरेज मुस्कुराए और हौज में उतरे, और यूं सारी किताबें खुश्क निकाल के बाहर रख दी, एक कागज नहीं भीगा हुआ। ये करामात औलिया है। मौलाना रूम, इंचीस्त ये क्या है? तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा, ई आ अस्त के तू नमीदानी, ये वो है जो तू नहीं जानता। बस फिर मौलवी रूम मौलाना रूम बन गए, उन्हें फलसफे भी भूल गए। इसको हमारे शायर ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है, सिख रीत रवश मंसूरी नू, हुन ठप रख कंज कुदूरी नू,
Hadi na samaj hidaya, kafi na samaj kifaya, kar purze shara viqaya, iyo dil Quran kitabe. Ye hamari zuban ki shairi hai Saraiki ki. Mazdar ke sath aapko suna diya, koi cheez khud nahi. To Allah Taala ne char qasme, do taqeedein ke nahi, maine hi tumhe banaya hai. Tum khud bo khud nahi bane. Am khulqu min ghair shay, ek aur ayat. Kya tum khud bo khud bane ho? Am humul khaliqun, kya tum apni zaat ke banane wale khud ho? Nahi. Tumhara banane wala wa huwal khallaqul alim, tera banane wala ek zabardast khaliq hai. As bin Wail aaya, uske haath mein ek haddi thi aise purani, usne yahan rakhi aur aise masla usko, wo sari chura chura ho gayi. Allah ke nabi ke samne phir phook mari, wo sari hawa mein ud gayi. Kehne laga, Muhammad, tera rab ise zinda karega? Kya tera rab ise zinda karega? Ye to ret ban ke ud gayi. Jibril aa gaya fauran ke ya habib Allah, ya rasul Allah, mere rab ka paigham suna dein, paigham suna dein. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Dekho jisko maine gande pani se banaya, aaj mujhse munazare karta hai. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اور مجھے مثالیں دیتا ہے کہ اسے کون زندہ کرے گا اور اپنی پیدائش بھول گیا. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, کہتا ہے اس ہڈی کو کون زندہ کرے گا. قُلْ, کہو میرے حبیب. يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ, اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے پہلے بنایا تھا. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ, اس کو پتہ ہے میری مخلوق کہاں, میرے رب کا علم تو دیکھو. کتنے انسان چورا چورا ہو گئے اور کتنے ہم چورا چورا ہونے والے ہیں. کتنوں کو زمین کی جنبش نے, گردش نے, کروٹ نے قبر سے نکالا اور ان کی ہڈیوں کی ریت کو فضا میں بکھیر دیا. کتنے پانیوں میں بہ گئے, جانوروں نے پھاڑ دیا, آگ میں جل گئے, قبروں میں رل گئے, اور ایک قبر میں سو سو اکٹھے ڈال دیے گئے, اور پھر